Very good morning, dear students. Today we are going ahead or we will see new topics or subtopics from the lesson food security in India. So students, lastly, yesterday what we have studied about the various groups which are various social groups which are food insecure in our country or which are considered food insecure in our country. Today, and after that, we have seen the various states which are food insecure, considered as food insecure, like the tribal and remote areas of the countries, regions which have suffered from natural disasters, and some parts of UP, Bihar, Jharkhand, Orissa, West Bengal, Chhattisgarh, parts of Madhya Pradesh and Maharashtra are largely considered as the areas which are more prone to or which are considered as food insecure areas. Okay, so for these areas there is more need to keep stock of particular goods so that government can provide them at the time of need. Now students, today what we will discuss, today we will discuss about hunger, then we will discuss about self-sufficiency of India, after that we will discuss about food security in India. Okay, so these are the portions in food security. Mainly three systems are working in the country: buffer stock system, public distribution system and cooperatives. Okay, hopefully we will cover buffer stock and some part of public distribution system. The rest remaining part, that is current status of public distribution, okay, what are the problems faced by the public distribution dealers, and about the working system of cooperatives, we will see in the next lecture. So first of all, let's start. We are starting here with the topic hunger. This topic is important because many times 3-mark questions come from this topic, hunger. So hunger is one of the major problem in our country, and it creates food insecurity among the people. ओके लोगों को अगर पेट भर के खाना नहीं मिल रहा है कंट्री में तो वो भी क्या प्रोवाइड कर रहा है, फूड इनसिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहा है उन लोगों की, और उनके लिए भी कंट्री को क्या करना पड़ेगा, स्टॉक रखना पड़ेगा. आफ्टर दैट वी विल सी द टाइप्स ऑफ हंगर. तो ये जो हंगर है ये दो तरह की है. वन इज ब्रॉडली अगर क्लासिफाई करें तो वन इज सीजनल हंगर एंड द सेकेंड वन इज क्रॉनिक हंगर. So if we talk about chronic hunger firstly, अगर हम chronic hunger की बात कर रहे हैं तो ये किस वजह से होती है, अगर मान लो quality wise या फिर quantity wise adequate amount में diet nutrient value के साथ में नहीं मिलता है, ये person नहीं capable achieve करने का, तो उस केस में हम बोलेंगे कौन सा hunger है, क्रॉनिक हंगर है. सो क्रॉनिक हंगर इज अ कॉन्सिक्वेंस ऑफ डाइट्स परसिस्टेंटली इनएडिक्वेट इन टर्म्स ऑफ क्वांटिटी एंड क्वालिटी. मतलब कि अगर लंबे टाइम तक किसी पर्सन को क्वांटिटी वाइज मतलब जितनी उस पर्टिकुलर पर्सन की एज है उसके अकॉर्डिंग उसको कितना न्यूट्रिएंट्स के साथ खाना खाना चाहिए वो, और क्वालिटी मतलब वो साफ सुथरा भी मिल रहा है या नहीं, मतलब एक तो खराब खाना मिल रहा हो या ठीक से प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स वाला नहीं मिल रहा हो, तो जितना उसको जरूरत है प्लस में क्वांटिटी वाइज प्लस में वो एकदम प्योर होना चाहिए, ठीक है ना, क्लियर होना चाहिए, कोई उसमें कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए. तो अगर इतना उसको रेगुलरली नहीं मिलता है तो वो सिचुएशन क्या होगी, वो सिचुएशन कहलाएगी क्रॉनिक हंगर. और जो पुअर पर्सन हैं ज्यादातर वो किससे सफर करते हैं, क्रॉनिक हंगर से सफर करते हैं, क्योंकि एक तो उनकी इनकम बहुत लो होती है और उसी की वजह से वो क्या नहीं कर सकते, बाय नहीं कर सकते फूड अपने सर्वाइवल के लिए, अपने जीवन का गुजारा करने के लिए. तो मेनली पुअर पीपल सफर करते हैं किससे, क्रॉनिक हंगर से. अगेन आई एम रिपीटिंग, जब लंबे टाइम तक क्वालिटी वाइज और क्वांटिटी वाइज किसी को प्रॉपर डाइट नहीं मिलती है या वो नहीं ले पाता है, दैट सिचुएशन इज
chronic hunger. Mainly poor people used to suffer from this hunger because they are having low income and consequently they are not able to buy food for their survival. अगर हम बात करें seasonal hunger की, seasonal hunger जो है किससे related है? Food growing and harvesting. ठीक है, फूड ग्रोइंग और हार्वेस्टिंग से रिलेटेड है क्या सीजनल हंगर. तो इस सिचुएशन में क्या है कि ये किससे रिलेटेड हो गया, हार्वेस्टिंग से या ग्रोइंग की. मानो कंट्री में प्रोडक्शन ही कम हुआ और कंट्री कहीं बाहर से भी इंपोर्ट नहीं कर पाया है, ओके, तो उस सिचुएशन में क्या होगा, सीजनल हंगर कहा जाएगा उसको. और ये जो है रूरल एरियाज में हमें देखने को मिलता है. एक चीज और, ये सीजनल है नेचर में, ये परमानेंटली नहीं रहेगा. और अगर विलेजेस की बात करें, रूरल एरियाज की बात करें, तो ये कौन से सेक्टर में देखने को मिलेगा हमें सीजनल हंगर? एग्रीकल्चरल सेक्टर्स में. वहीं अगर हम बात करें अर्बन एरियाज में, तो कौन लोग ज्यादा सफर होंगे? कॉजवल लेबरर्स, क्योंकि उनका वर्क क्या है, टेम्पररी है, ओके, एंड लेस वर्क फॉर कॉजुअल कंस्ट्रक्शन लेबर्स ड्यूरिंग द रेनी सीजन. रेनी सीजन में जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स होते हैं उनका काम कम हो जाता है जहां पर ज्यादा रेन होती है. तो रूरल एरियाज में तो एग्रीकल्चरल वर्कर्स सफर करेंगे, ओके, एंड अर्बन एरियाज में सीजनल हंगर कौन सफर करेगा? जो कंस्ट्रक्शन साइट्स में काम कर रहे हैं और रेनी सीजन में वो ज्यादा सफर करेंगे क्या, सीजनल हंगर. एंड द टाइप ऑफ हंगर exist when a person is unable to get work for entire year. और ये seasonal hunger उस situation में भी कहा जा सकता है जब किसी person को पूरे साल भर के लिए काम नहीं मिलता है, क्योंकि ultimately इन सारी चीजों का effect उसके way of living, food requirements, hunger, इन सारी चीजों पर पड़ेगा. अब इसके बाद आपको एक table मिलेगी, उसमें आपको बता रखा है rural एरियाज में और अर्बन एरियाज में ईयर वाइज सीजनल हंगर, क्रॉनिक हंगर कितना था और उसका टोटल दे रखा है. तो आप ये एक जनरलाइज चीज है, एक बार नजर से देख सकते हैं इसको, कहां किस ईयर में कितना ज्यादा कम था. और जो परसेंटेज है वो सीजनल का एज वेल एज क्रॉनिक हंगर का, वो क्या हो रहा है, डिक्लाइन हो रहा है, इस टेबल के थ्रू ही आपको शो किया गया है. नाउ वी विल सी आवर टुडेस नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज सेल्फ सफिशियंसी ऑफ इंडिया. Self-sufficiency of India in terms of food grains since independence. देखो जब हमारा कंट्री ने इंडिपेंडेंस गेन किया था उस टाइम हमारे कंट्री में बहुत ज्यादा पावर्टी थी. तो कंपेरेटिवली आने वाले नेक्स्ट कुछ सालों में धीरे धीरे वो क्या होने लगी, बहुत सारे गवर्नमेंट ने रिफॉर्म्स किए और वो धीरे धीरे डिक्रीज होने लगी. तो उस टाइम हमारा कंट्री इंडिपेंडेंस के टाइम में हमारा कंट्री सेल्फ सफिशियंट नहीं था. मतलब सेल्फ सफिशियंट का मतलब इंडिया के पास उस टाइम इतना प्रोडक्शन नहीं था ग्रेन्स का कि वो अपने कंट्री के लोगों को प्रोवाइड कर सके, मतलब कि उसको इंपोर्ट करने की जरूरत ज्यादा पड़ती थी. तो सेल्फ सफिशियंसी मतलब हमें अपने लोगों को खिलाने के लिए, फूड प्रोवाइड करने के लिए, ग्रेन्स प्रोवाइड करने के लिए किसी बाहर की कंट्री की हेल्प नहीं लेनी पड़ रही है. तो इंडिया ने सेल्फ सफिशियंसी को कब अचीव किया, किस तरह से अचीव किया, वो सारी चीजें हम इसमें देखने वाले हैं. तो सबसे पहले इसमें काफी बड़ा रोल रहा सेल्फ सफिशियंसी इन टर्म्स ऑफ फूड ग्रेन्स इन इंडिया इज वाज अचीव्ड बाय द सिस्टम ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन. ग्रीन रेवोल्यूशन आपने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, इंक्रीजिंग द टोटल प्रोडक्शन बाय यूजिंग द हाई यील्डिंग वैरायटी ऑफ सीड्स एंड मॉडर्न टूल्स एंड टेक्निक्स. तो इसने हमें बहुत ज्यादा हेल्प किया क्या करने के लिए, फूड प्रोडक्शन कंट्री में इंक्रीज करने के लिए. स्पेशली ग्रीन रेवोल्यूशन डील्स विद द प्रोडक्शन ऑफ इंक्रीज प्रोडक्शन ऑफ राइस एंड वीट. ठीक है, मेजर सीरियल्स की यहाँ पे बात हो रही है, फूड ग्रेन्स की, राइस एंड वीट की बहुत बड़ी एक तरह से प्रोडक्शन हुआ. किसकी वजह से? ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से. एंड इंदिरा गांधी वॉज द प्राइम मिनिस्टर और उन्होंने क्या किया था, बहुत ज्यादा उनके टाइम में ग्रोथ हुई किसकी, एग्रीकल्चर फील्ड में, किस तरह से, ग्रीन रेवोल्यूशन की वजह से. और उसको ये तक टाइटल मिल गया था वीट रेवोल्यूशन इन जुलाई 1968. जब ज्यादा ग्रोथ हुई तो ये तक स्टैम्प मिल गया, टाइटल मिल गया कि वीट रेवोल्यूशन इन जुलाई 1968. और धीरे धीरे जो सक्सेस था वीट का वो इंक्रीज होने लगा और राइस में भी देखने को मिला इंक्रीज. और फूड ग्रेन्स जो थे उनका इंक्रीज डिसअप्रोप्रिएट था, लेकिन कहीं पर ज्यादा था कहीं पर कम था. जैसे हाईएस्ट ग्रोथ कहां पर देखी गई थी फूड ग्रेन्स की, यूपी और मध्य प्रदेश में, जो डेटा दे रखा है 44
0.01 and 30.21 in terms in 2 million terms in 2015-16. ये जो डेटा है इन न्यू बुक, हो सकता है आपको कुछ नए सालों का डेटा मिल जाए, ठीक है ना। तो डेटा चेंज हो सकते हैं, फिगर्स चेंज हो सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। हो सकता है किसी की न्यू बुक हो या ओल्ड बुक हो, तो ये 15-16 की बजाय दूसरे ईयर्स का डेटा हो। तो ये जस्ट आपको रीड करना है और कुछ नहीं है इसमें। उसके अलावा हम बात करें तो टोटल प्रोडक्शन जो था वो 252 मिलियन टन था, किसमें 2015-16 में। आगे अगर बात करते हैं यूपी और एमपी का जो 15-16 में वीट का प्रोडक्शन था वो 26.87 एंड 17.67 मिलियन टन था 15-16 में। वेस्ट बंगाल में अगर बात करें तो राइस का 15.75 और 12.51 मिलियन टन था 15-16 में। ओके, तो हम क्या बात कर रहे हैं, हमें क्या समझ में आया इस चीज को रीड करने से कि अलग अलग एरियाज में अलग अलग स्टेट्स में जो प्रोडक्शन था राइस और वीट का वो अलग अलग था, डिस अप्रोप्रिएट था। अब हम बात करते हैं हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है आज का, दैट इज फूड सिक्योरिटी इन इंडिया। हम स्पेसिफिकली जनरल इंट्रोडक्शन हमने पढ़ लिया, फूड इनसिक्योर कौन होते हैं, ठीक है, फूड सेफ्टी क्या होती है, डायमेंशंस ऑफ फूड सेफ्टी क्या है, क्या नीड है फूड सेफ्टी की, डिजास्टर्स वगैरह के बारे में हमने देख लिया, जो फेमाइन प्रोन एरियाज है वो पढ़ लिया हमने, फूड इनसिक्योर एरियाज है कंट्री में वो पढ़ लिया। अब हम देखेंगे फूड सिक्योरिटी इन इंडिया, भाई फूड सिक्योरिटी का जो ये पूरा सिस्टम है ये इंडिया में काम कैसे कर रहा है, ये सारी चीजें हम इसमें देखने वाले हैं। तो मेनली थ्री एक तरह से सिस्टम में काम कर रहा है। फर्स्ट वन इज बफर स्टॉक एंड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम विच इज द वेरी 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 इंपॉर्टेंट, एंड थर्ड वन इज कोऑपरेटिव्स। ये तीन एक तरह से मेजर पिलर्स हैं जो किसमें काम कर रहे हैं, फूड सिक्योरिटी इन इंडिया। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किसकी, बफर स्टॉक की। बफर स्टॉक में आप क्या देखोगे, इसमें आप ये देखोगे कि जो आपको अगर क्वेश्चन आएगा तो ऐसे आएगा कि फूड सिक्योरिटी से रिलेटेड इंडिया में क्या स्टेप्स लिए जा रहे हैं, तो उसमें आप कई सारी बातें लिखोगे, लॉन्ग क्वेश्चन बनेगा, या फूड सिक्योरिटी में इंडिया का इंडिया क्या रोल प्ले कर रहा है, देन ऑल्सो यू विल राइट दीज थिंग्स। और सीधा डायरेक्टली आएगा तो बफर स्टॉक का रोल बताइए फूड सिक्योरिटी में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन का रोल बताइए फूड सिक्योरिटी में, कोऑपरेटिव्स का रोल बताइए फूड सिक्योरिटी में, दिस टाइप से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। सो बफर स्टॉक इज द स्टॉक ऑफ फूड ग्रेन्स मेनली वीट एंड राइस प्रोक्योर्ड बाय द गवर्नमेंट थ्रू द फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया। देखो बफर स्टॉक क्या है, जो गवर्नमेंट स्टॉक करेगी अपने पास वो कैसे करेगी, देखो बफर स्टॉक सिस्टम है एक स्टॉक करने का फूड ग्रेन्स मेनली राइस एंड वीट, जो कि FCI अपने पास, FCI के द्वारा ये एक संस्था है फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, ठीक है, सेंट्रल लेवल पर, तो ये अपने पास स्टॉक करेगी। ये क्या है, इसी को हम, इसके द्वारा जो स्टॉक किया गया है इसको हम बोल देंगे क्या, बफर स्टॉक। अब कैसे करेगी, जो FCI है ये जो संस्था है या ऑर्गेनाइजेशन है इंस्टीट्यूशन है, ये क्या कर लेगी, वीट और राइस फार्मर्स से परचेज कर लेगी उन स्टेट से जहां पे सरप्लस प्रोडक्शन हुआ है, जहां पर ज्यादा प्रोडक्शन हुआ है। जैसे मान लीजिए यूपी में ज्यादा प्रोडक्शन हो गया, तो वहां से जो एक्स्ट्रा प्रोड्यूस हुआ है उसको क्या कर लेगी, FCI परचेज कर लेगी। FCI किसके लिए, पूरे कंट्री के लिए है, ठीक है, परचेज करके स्टॉक अपने पास रख लिया FCI ने। उसके अलावा जो फार्मर्स हैं उनको क्या कर दिया जाता है, जो पहले से अनाउंस प्राइस था उनकी क्रॉप्स का वो उनको बदले में दे दिया जाता है, और इस प्राइस को क्या कहेंगे, MSP दैट इज मिनिमम सपोर्ट प्राइस। और एक चीज और आपको ध्यान रखनी है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस जो है गवर्नमेंट डिक्लेयर कर देती है हर साल कब, सोइंग सीजन से पहले ही, ताकि क्या करे फार्मर्स जो है इंसेंटिव्स वगैरह अपने जो फार्मर्स है कुछ भी उनको अगर क्रॉप्स के लिए चाहिए तो वो परचेज कर सके। फिर से मैं रिपीट कर देती हूँ, बफर स्टॉक क्या है, ये सिस्टम है एक स्टॉक करने का, क्या स्टॉक करने का, फूड ग्रेन्स जैसे कि मेनली राइस एंड वीट, और इसके थ्रू किया जाता है FCI दैट इज फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, जो कि एक इंस्टीट्यूशन है सेंट्रल लेवल पर, ठीक है। अब ये जो FCI है ये फार्मर्स को जो पहले अनाउंस कर रखा होता है पहले का सोइंग सीजन के
टाइम में जब वो वीट उगाया जाता है उसके टाइम में जो डिसाइडेड प्राइस है, अनाउंस प्राइस है, उस प्राइस के बदले स्टॉक ले लिया जाता है फूड ग्रेन्स का, कहाँ से, उन स्टेट से जहां पर एक्स्ट्रा प्रोडक्शन हुआ है। और जिस जो प्री अनाउंस प्राइस है, जो सोइंग सीजन से पहले अनाउंस किया जाता है क्रॉप के लिए, उसके बदले ले लिया जाता है और इसको बोला जाता है मिनिमम सपोर्ट प्राइस। सिंपल सी बात है, जिस जो पैसों के बदले ये स्टॉक लिया गया, एक्स्ट्रा सरप्लस प्रोडक्शन लिया गया, उसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस बोल दिया जाता है। आफ्टर दैट अब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट ने ले लिया अपने पास, स्टॉक कर लिया, और जो परचेज हुआ अनाज है उसको ग्रैनरीज, बड़े बड़े जो गोडाउन स्टोर हाउसेज होते हैं उनमें रख लिया जाता है। अब एक बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि व्हाई दिस बफर स्टॉक इज क्रिएटेड बाय द गवर्नमेंट, गवर्नमेंट को क्या जरूरत है ये बफर स्टॉक क्रिएट करने का। तो गवर्नमेंट को इसलिए जरूरत है कि जो फूड ग्रेन्स है उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, जो बहुत ज्यादा पुअर लोग हैं सोसाइटी के उनमें कम रेट पे, किस कम रेट पे, जो मार्केट रेट होता है फूड ग्रेन्स का, राइस और वीट का, उससे कम रेट पे इन लोगों को डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके, या जिन एरियाज में कम प्रोडक्शन हुआ है वहां पर डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके कम रेट पर। और इस कम रेट को क्या बोल दिया जाएगा, इश्यू प्राइस, यानी मार्केट रेट से जो कम रेट पे गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है उन लोगों को जहां पर प्रोडक्शन कम हुआ है, जब या फिर जो एक्चुअल में बहुत नीडी लोग हैं, उस प्राइस को, द प्राइस लेस देन द मार्केट प्राइस बाय विच द पीपल आर प्रोवाइडेड फूड बाय द गवर्नमेंट इज नोन एज इश्यू प्राइस। और इसके अलावा कई बार जो एडवर्स वेदर कंडीशन होती है, जो नेचुरल कैलामिटीज हो जाती है, तो उस सिक्योर में, उस कंडीशन में फूड इनसिक्योर लोगों को प्रोवाइड किया जा सके, इसलिए क्या करना पड़ता है, बफर स्टॉक क्रिएट करना पड़ता है। क्लियर? तो एमएसपी क्या, जो एफसीआई ने परचेज किया ग्रेन्स उसका प्राइस, ठीक है। इश्यू प्राइस क्या, मार्केट रेट से कम रेट पे जब लोगों को प्रोवाइड किया जाए राइस एंड वीट, उसको बोल दिया जाएगा इश्यू प्राइस। अब हम बात करेंगे थोड़ा सा किसके बारे में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। सो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम होता क्या है, पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन एक सिस्टम है जिससे क्या होता है, जो फूड मतलब गोडाउन में रखा है एफसीआई ने, प्रोक्योर किया एफसीआई ने, वो गवर्नमेंट के थ्रू ही राशन शॉप्स के हेल्प से पुअरेस्ट सेक्शन है सोसाइटी का वहां डिस्ट्रीब्यूट करवाना। हमने यहाँ पे, हमने मतलब गवर्नमेंट ने यहाँ पे स्टॉक करके रख लिया है एफसीआई के थ्रू, ठीक है। अब एफसीआई क्या करेगा, राशन शॉप्स की हेल्प से जो पुअरेस्ट पर्सन है सोसाइटी में उनको डिस्ट्रीब्यूट करवाएगा फूड ग्रेन्स या और नेसेसरी आइटम्स, ठीक है। तो उस पूरे सिस्टम को क्या बोल दिया जाएगा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। नाम से ही पता चल रहा है भाई, जो लोगों को क्या किया जा रहा है, पब्लिक को डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा है, किसकी हेल्प से, एफसीआई करवा रहा है, गवर्नमेंट सिस्टम के इसको सारा के नजर में हो गया सारा काम गवर्नमेंट के थ्रू एफसीआई और राशन डीलर्स की हेल्प से या राशन शॉप्स की हेल्प से। तो इस पूरे सिस्टम को क्या बोल दिया जाएगा, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। और राशन शॉप्स जो होती है वो हर जगह प्रेजेंट होती है, जैसे लोकेलिटीज, विलेजेस, टाउन्स वगैरह, तो बहुत आसानी हो जाती है लोगों को प्रोवाइड करने में नेसेसरी आइटम्स। और इन्हीं राशन शॉप्स को क्या अलग से बोल दिया जाता है, फेयर प्राइस शॉप्स। तो कंफ्यूज नहीं होना है, फेयर प्राइस शॉप्स एंड राशन शॉप्स आर सेम। इसके अलावा जो NSSO है वो है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन। कई बार 1 मार्क्स में फुल फॉर्म पूछ लिया जाता है, इसका अलग अलग चीजों के लिए सर्वे करना इसका काम होता है, रिपोर्ट प्रेजेंट करना उसके बाद। इसके अलावा राशन शॉप्स जो है वो स्टॉक रखते हैं किसका, फूड ग्रेन्स का, शुगर का, केरोसिन फॉर कुकिंग, और ये जो आइटम्स हैं लोगों को लोअर प्राइस देन द मार्केट प्राइस पे सोल्ड किए जाते हैं। इसके अलावा कोई भी फैमिली जो है जिसके पास राशन कार्ड है वो पर्टिकुलर अमाउंट में, फॉर एग्जाम्पल 35 kg ऑफ ग्रेन, 5 liters ऑफ केरोसिन, 5 kg ऑफ शुगर एक्सेट्रा जो है पर मंथ राशन शॉप से बाय कर सकता है। अगर हम बात करें तो मेनली राशन कार्ड्स कितनी तरह के होते हैं, मेनली 3 राशन कार्ड्स आर देयर। फर्स्ट वन इज अंत्योदय कार्ड्स फॉर द पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, जो सबसे ज्यादा पुअर है, सबसे ज्यादा पुअर में भी जो सबसे ज्यादा पुअर है उनके लिए क्या होते हैं, अंत्योदय कार्ड्स। और बीपीएल कार्ड्स होते हैं फॉर दोज
कार्ड्स फॉर ऑल अदर्स, APL मतलब अबव पॉवर्टी लाइन, जो कि सभी के लिए होता है. तो दीज आर द थ्री मेन राशन कार्ड्स. नाउ वी विल सी दैट जब बंगाल में फेमाइन आया उसके बाद बहुत सारे स्टेप्स लिए गए, ग्रीन रेवोल्यूशन आया, कंट्री की कंडीशन बेटर हुई पहले से, और धीरे धीरे रिपोर्ट प्रेजेंट की गई जो NSSO के थ्रू, नेशनल सैंपल सर्वे के थ्रू, से ये पता चला कि हमारे कंडीशन में जो फूड सेफ्टी वाली जो दिक्कत है वो काफ़ी अदर प्रोग्राम्स या अदर स्कीम्स की वजह से भी डिक्रीज हुई है. जैसे कि एक है इसमें पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम फॉर ग्रेन्स, इससे तो नीचे आया ही आया है हंगर की प्रॉब्लम कंट्री में. उसके अलावा जो चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज वगैरह है, इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज जो प्रोग्राम्स स्कीम्स चलाई उसके थ्रू भी ये दिक्कत जो है पॉवर्टी और फूड सिक्योरिटी वाली जो प्रॉब्लम है घटी है, डिक्रीज हुई है. इसके अलावा बहुत सारे जो फूड, एक और प्रोग्राम है फूड फॉर वर्क, मतलब काम के साथ साथ लोगों को खाना जहां पर दिया जाता है, उस स्कीम के तहत भी क्या हुआ है, डिक्रीज हुआ है ये वाली दिक्कत. अदर देन दिस द पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स, हमने बहुत सारे पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स पढ़ी थी ना पॉवर्टी वाले लेसन में, प्रधानमंत्री स्वरोजगार योजना, सच काइंड ऑफ थिंग्स, ओके. उसके अलावा नरेगा, तो इनकी वजह से भी क्या हुआ, पॉवर्टी डिक्रीज हुई, और पॉवर्टी थोड़ी डिक्रीज हुई तो लोग अपना फूड का अरेंजमेंट खुद कर लेंगे ना, गवर्नमेंट को करना ही नहीं पड़ेगा. तो इन चीजों की वजह से क्या हुआ है कि पॉवर्टी डिक्रीज हुई है, क्योंकि इन प्रोग्राम्स की वजह से लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिला, और एम्प्लॉयमेंट मिला उसकी वजह से लोग क्या करने लगे, अपने फूड रिक्वायरमेंट या नीड्स को खुद फुलफिल करने लगे. सो दीज थिंग्स वी हैव स्टडीड. अदर देन दिस वन थिंग इज देयर क्वेश्चन फॉर 3 marks कैन बी कम फ्रॉम दिस, द नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट दैट इज 2013 में जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट आया उसके तहत क्या है, द एक्ट प्रोवाइड्स फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी लाइफ एट अफोर्डेबल प्राइजेस एंड एनेबल पीपल टू लिव अ लाइफ विद डिग्निटी. ये एक्ट कहता है, नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 कहता है कि सभी को प्रॉपर न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग फूड और सेफ्टी लाइफ प्रोवाइड कर देनी चाहिए. किस प्राइस पे, अफोर्डेबल मतलब कि कम रेट पे, ताकि वो लोग बाय कर सके, और सभी को सम्मान से रहने के लिए ये राइट मतलब फेवर करता है. और इसके तहत अंडर दिस एक्ट 75% रूरल पॉपुलेशन एंड 50% ऑफ अर्बन पॉपुलेशन हैव बीन कैटेगराइज्ड एज एलिजिबल हाउसहोल्ड फॉर फूड सिक्योरिटी. और इस एक्ट के तहत, इस कानून के तहत 75% रूरल पॉपुलेशन के लोग और 50% अर्बन पॉपुलेशन के लोगों को कैटेगराइज किया है कि वो एलिजिबल है किसके लिए, फूड सिक्योरिटी के लिए भी. उनके लिए तो अरेंजमेंट गवर्नमेंट को करना ही चाहिए फूड सिक्योरिटी का. होप यू हैव अंडरस्टूड द टॉपिक. सो इन द नेक्स्ट क्लास वी विल कंप्लीट दिस टॉपिक. ओके, वी विल सी अबाउट द करंट स्टेटस ऑफ पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम एंड अंत्योदय अन्न योजना, एंड आफ्टर दैट वी विल सी द रोल ऑफ कोऑपरेटिव्स इन फूड सिक्योरिटी. सो रिवाइज द टॉपिक वेल एंड डू क्वेश्चंस. थैंक यू.